वेलकम फ्रेंड्स, वेलकम टू लाइफ फंडा दोस्तों। तो ये कंपैरिजन देखिए एमआई टीवी का क्रोमा टीवी के साथ, और अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए, और अपना ओपिनियन कैसा लगा आप जरूर कंपैरिजन जरूर कमेंट्स में बताइए। कॉपीराइट इश्यूज हो सकते हैं, इसीलिए मैं आपको केवल न्यूज़ चैनल्स ही दिखा सकता हूँ और ज़्यादा चैनल्स ज़्यादा नहीं दिखा सकता, इसीलिए मैं चेंज करके आपको दिखाते रहूँगा क्वालिटी। तो ये आप देख रहे हैं क्रोमा का टीवी, पूरे परिवार के साथ एक फैमिली फोटो तो बनती है। यस, बिल्कुल। आ जाओ। आई क्लिक द पिक्चर। से लाइक। तो ठीक से आप देख लीजिए कैसा लग रहा है, आप बताइए देख के। अब देख के बताइए आपको कैसा लग रहा है पिक्चर क्वालिटी और साउंड क्वालिटी। साउंड दोनों का काफ़ी लाउड है। तो देखिए अब एमआई टीवी का पिक्चर क्वालिटी, इसको क्रोमा के साथ कंपेयर करके देखिए। क्रोमा का मैंने जो पोस्ट किया उसके साथ कंपेयर कीजिए। अब ये साइड व्यू भी दिखा रहा हूँ, साइड से व्यूइंग एंगल अच्छा है इसका, क्रोमा से बेटर है। क्रोमा टीवी का व्यूइंग एंगल काफ़ी बेकार था। अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब द चैनल। मैं क्रोमा टीवी को 7.5 देता हूँ आउट ऑफ 10, और एमआई को देता हूँ 8 आउट ऑफ 10। लेकिन क्रोमा का प्राइस भी काफ़ी कम है एमआई से, तो वो भी याद रखना पड़ेगा। एनीवे, थैंक यू फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स, सी यू सून।